दोस्तों ये है नोकिया का वो बॉक्स जिसके अंदर आता है नोकिया 5। करेंगे आज हम इसकी अनबॉक्सिंग और देखेंगे क्या है इसके प्लस पॉइंट और क्या है इसके नेगेटिव पॉइंट। चलिए शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग बिना टाइम गवाए। देख सकते हैं ये बॉक्स जहाँ पे है नोकिया का लोगो, नोकिया लिखा हुआ है और फोन का डिजाइन बना हुआ है। बॉक्स की बैक साइड में आते हैं तो नोकिया के पूरे डिजाइन को यहाँ पे दिखाया गया है नोकिया 5 के, और कुछ चीजें यहाँ पे हाईलाइट है जैसे एंड्रॉइड 7.1.1 प्रीमियम क्वालिटी एल्युमिनियम बॉडी के साथ में 4G LTE रेडी है, 2GB की रैम है और 16GB इंटरनल है। मतलब इस रेंज के फोन में 2GB 16GB थोड़ा तो ज्यादा दिया होता। प्रोसेसर की अगर मैं बात करूं यहाँ पे तो 64 बिट का ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, 1.4 GHz का, जो कि इन्होंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया है। क्वालकॉम का प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन 430, 5.2 इंच की HD डिस्प्ले है, 720p। शायद अगर यहाँ पे 180 करते तो ज्यादा बेहतर होता। 13 मेगापिक्सल का कैमरा है फेस डिटेक्शन ऑटो फोकस के साथ में, यानी PTF टेक्नोलॉजी को सपोर्ट करता है। 8 मेगापिक्सल का ऑटो फोकस फ्रंट कैमरा है। सबसे पहले मैं इसके बॉक्स को ओपन करता हूँ, देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या क्या चीजें हमें आती हैं। बॉक्स को ओपन करने के बाद हमें इसे पुल करना है। उसके बाद हमें मिलता है यहाँ पे फोन। सबसे पहले उन्होंने यहाँ पे रखा हुआ है फोन, उसके बाद कुछ एसेसरीज। सबसे पहले मैं ओपन करता हूँ इसके फोन को, देखते हैं इस फोन के अंदर क्या क्या चीजें हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे फोन का जो डिजाइन है वो काफी प्रीमियम है और बहुत हद तक नोकिया 3 के जैसा है। बैक साइड की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे बैक साइड में आप देख सकते हैं कैमरे के डिजाइन को काफी बेहतर दिया गया है नोकिया 3 से थोड़ा सा हट के। यहाँ पे देखिए नोकिया 3 काफी हद तक डिजाइन मिलती जुलती है, बस कैमरे के यहाँ पे उन्होंने थोड़ा सा साइज बड़ा कर दिया है, बाकी लुक एक जैसा ही है। फ्रंट से अगर आप देखेंगे तो फ्रंट से भी एक जैसा ही लुक है, बट ओवरऑल डिवाइस अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो काफी अच्छी है। लेकिन थोड़ा सा आप इनको रैम बढ़ाना चाहिए था, क्योंकि इस रेंज में कम से कम एटलीस्ट 3GB रैम तो देनी चाहिए, 32GB इंटरनल देना चाहिए। बाकी ओवरऑल ठीक। और क्वालिटी जो है बॉडी की बहुत ही प्रीमियम है, यूनिबॉडी डिजाइन के साथ में है, बहुत अच्छी प्रीमियम लुक है। और यहाँ पे साइड में आपको मिलता है पावर ऑन ऑफ बटन, वॉल्यूम रॉकर। बॉटम साइड पे आपको मिलता है सिंगल स्पीकर, चार्जिंग पोर्ट एंड माइक। बैक साइड में अगर बात करते हैं यहाँ पे 13 मेगापिक्सल का कैमरा डुअल टोन LED लाइट के साथ में मिलता है, और मिलता है सेकेंडरी माइक जो आता है नॉइस कैंसलेशन करने के काम पे। फ्रंट पे यहाँ पे कैमरा है और स्पीकर है। फ्रंट पे आपको यहाँ पे मिलेगा सेंसर, फिंगरप्रिंट सेंसर यहाँ पे दिया हुआ है। लुक वाइज काफी अच्छा फोन है। फोन के अलावा देखते हैं बॉक्स में क्या क्या चीजें आती हैं, तो चलिए ओपन करते हैं इसके एसेसरीज बॉक्स को। यहाँ पे ओपन करने के बाद हमें मिलता है एक ईयरफोन। ये वही बेसिक ईयरफोन है जो नोकिया अपने हर फोन में देता है। इसके अलावा बॉक्स के एसेसरी में मैं बात करता हूँ क्या क्या चीजें हैं। यहाँ पे मिलेगी आपको USB चार्जर केबल, और जो तीसरी चीज है वो है यहाँ पे चार्जर। चार्जर की क्वालिटी भी काफी अच्छी है, नोकिया लोगो के साथ में है। यहाँ से आप USB पोर्ट को लगा सकते हैं, अपने चार्जिंग केबल को लगा सकते हैं, यूज कर सकते हैं। अगर मैं चार्जर के आउटपुट की बात करूं तो आउटपुट है 2 एम्पियर का। जाहिर सी बात इस रेंज में हम फास्ट चार्जिंग की उम्मीद तो नहीं रख सकते, लेकिन फिर भी आपका फोन थोड़ा जल्दी चार्ज हो जाएगा। इसके अलावा देखते हैं क्या है। यहाँ पे सिम इजेक्टर टूल मिलेगा, इस पे नोकिया मेंशन होगा, और ये है क्विक गाइड। तो मैंने सारे एक्सेसरीज को कर दिया है साइड में। करता हूँ मेन फोन की बात, देखते हैं इस फोन के अंदर क्या क्या चीजें। करते हैं इस फोन को ऑन। फोन को ऑन कर रहा हूँ, देखते हैं फोन ऑन करने के बाद इसका बूट लोगो कैसा है और चलने में ये कैसा है। तो पावर्ड बाय एंड्रॉइड की पावर है भाई, नोकिया साथ में है। भले ही 2GB रैम दिया हुआ तो क्या हुआ, नोकिया है भाई, नोकिया। चलिए जब तक ये ऑन होता है तब तक मैं आपकी बात करता हूँ इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में। जो इसका आपको वेट मिलेगा वो मिलेगा 160 ग्राम, 8 mm की थिकनेस के साथ में आएगा। IPS पैनल लगा हुआ है, 5.2 इंच की डिस्प्ले है। PPI की अगर मैं बात करूं तो 282 PPI है, 720 पिक्सल के साथ में है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास है, बट वर्जन मेंशन नहीं किया है कहीं भी। क्वालकॉम का 430 प्रोसेसर जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ। 3000 mAh की बैटरी है, Adreno 505 के साथ में आता है। फिंगरप्रिंट दिया हुआ है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो एक्सेलेरोमीटर सेंसर है, गायरोस्कोप है, प्रॉक्सिमिटी एंड कंपास सेंसर के साथ में आता है। तो दोस्तों ये है नोकिया का स्पेसिफिकेशंस। आगे बात करता हूँ ये फोन चलने में कैसा है, UI कैसा है, सारी चीजें। फोन हो चुका है ऑन और वेलकम टोन आप लोग सुन चुके हो। ऑन करते ही स्लाइड अप करते ही इसका मेनू ओपन होगा।
नोकिया का कोई खुद का ऑपरेटिंग सिस्टम इसमें नहीं डाला है, कोई भी कस्टमाइज ओएस नहीं डाला है, प्योर एंड्रॉइड के साथ में है, तो आपको सारे एंड्रॉइड के फीचर ही मिलने वाले हैं। सबसे पहले अगर मैं स्लाइड अप करता हूँ तो सेम नगेट के फीचर मुझे यहाँ पे मिलते हैं, सारे उसी तरह के आइकन्स, बहुत ही कम ऐप दिए गए हैं, कोई फालतू ऐप इसमें नहीं दिया गया है, ये काफी अच्छी बात है। लुक वाइज फोन काफी बढ़िया है। आगे इसमें देखते हैं क्या क्या चीजें हैं। अगर मैं यहाँ पे मेन सेटिंग में जाता हूँ, सेटिंग में देने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे सबसे पहले आता है सेट लॉक, अपना ब्लॉक लगा सकते हो, ईमेल आईडी कॉन्फ़िगरेशन करनी है तो वाईफाई, ब्लूटूथ, सिम कार्ड, डाटा। मेन जो हमें देखना है हम आते हैं स्टोरेज पे। 16 GB की स्टोरेज अगर है यहाँ पे तो यूज करने के लिए आपको 7.4.1 मिलेगा। बैटरी अभी 68% चार्ज है, जो अप्रोक्स ये दिखा रहा है वो 6 घंटे का दिखा रहा है, लेकिन मैं आपको बता दूं अभी ना यहाँ पे सिम लगा हुआ है, ना ही यहाँ पे कोई वाईफाई कनेक्टेड है। 2 GB की रैम है जो हमें यूज करने के लिए मिल रही है, वो 1.1 GB के आसपास में मिल रही है। टैप एंड पे का ऑप्शन आप यहाँ पे देख सकते हो। टैप एंड पे का ऑप्शन होने से पता चल जाता है कि यहाँ पे NFC है। इन फ्यूचर आप अपने कार्ड को ऐड करके कहीं भी पेमेंट कर सकते हो। कुछ जैसे मोड है, मोशंस है। जेस्चर मोड में देखते हैं क्या चीजें हैं यहाँ पे। जंप टू कैमरा का ऑप्शन दिया हुआ है। बैक अगर आपको करना है फोन को तो आप लेफ्ट साइड से करोगे। बाकी सेम हुई एंड्रॉइड की चीजें, लोकेशन, सिक्योरिटी, अकाउंट, सिस्टम। अबाउट फोन पे जाते हैं, देखें क्या क्या चीजें यहाँ पे मिलती है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं, यहाँ पे सबसे पहला आता है आपको सिस्टम अपडेट। कोई भी अपडेट होगा आपको डायरेक्ट यहाँ से मिलेगा। स्टेटस, डिवाइस नेम नोकिया 5, मॉडल नंबर जो है उसका है T8053, एंड्रॉइड वर्जन 7.1 के साथ में आता है। जिसका सिक्योरिटी पैच लेवल है वो 1 जून 2017 को रिलीज किया गया था। एंड्रॉइड वर्जन यहाँ पे 7.1 है, आप चेक कर सकते हो। यहाँ पे प्योर एंड्रॉइड के साथ में आता है, तो जाहिर सी बात है अच्छा फोन है। तो बात करता हूँ इसके कैमरे के बारे में। कैमरा क्वालिटी देखते हैं कैसा है। मैं करता हूँ कैमरे को ऑन, देखता हूँ यहाँ पे कैमरा क्वालिटी आप देख सकते हो। यहाँ पे कैमरा क्वालिटी काफी हद तक ठीक है, बट थोड़ा सा जो मुझे लग रहा है वहाँ पे थोड़ा एलोपन लग रहा है फोटोज में। इसके अलावा बात करें सेटिंग में, हम यहाँ पे फुल HD कर सकते हैं रिकॉर्ड या 4K कर सकते हैं। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे रेजोल्यूशन का ऑप्शन आता है लास्ट में। और अगर यहाँ पे देखिए तो बैक कैमरे से यहाँ पे दिया हुआ है 13 मेगापिक्सल का कैमरा, फ्रंट 1 मेगापिक्सल। बैक कैमरे से जो वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं वो मैक्स फुल HD है, 1080p आप रिकॉर्ड कर सकते हो। और अगर फ्रंट कैमरे की बात करें तो फ्रंट कैमरे पे भी आप फुल HD रिकॉर्ड कर सकते हो। इसके अलावा अगर मैं मोड्स की बात करूँ तो यहाँ पे सबसे पहले आपको मिलेगा HDR, ऑटो फोकस, और इसके अलावा फ्लैश लाइट का ऑप्शन मिलता है। इसके अलावा अगर आप नीचे टाइप करते हैं तो पैनोरामा एंड ब्यूटीफाई मोड मिलता है, एंड फोटोज का ऑप्शन फोटोज। तो ये थी इसकी कैमरा क्वालिटी। तो दोस्तों ये था सारा पूरा रिव्यू जो नोकिया 5 के बारे में मैं आपको जल्दी दे सकता था। अगर आप नोकिया का नाम लेने जा रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपको रैम रोम चाहिए तो शायद आपको कोई और ब्रांड देखना चाहिए। अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करूं, बिल्ड क्वालिटी काफी बढ़िया है। बिल्ड क्वालिटी के मामले में पूरी मार्केट में ऐसा फोन आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम।